हेलो दोस्तों, नमस्कार। सुजीत इलेक्ट्रॉनिक बैक टू माय यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों आज मैं आप सभी को फराटा फ़ैन आया है हमारे पास। आज मैं इसमें दिखाने वाला हूँ प्रॉब्लम क्या आ रही है। इसकी वायरिंग की प्रॉब्लम आ रही है। देखिए आवाज़ कैसा आ रहा है। मैं एक बार इसको चला के दिखाते हैं आपको। दोस्तों हम आपको चला के दिखाते हैं। यहाँ प्लग लगाते हैं इसका देखिए आवाज़ सुन पा रहे हैं आप। देख पा रहे हैं आप कितना तेज़ी से आवाज़ कर रहा है। तो इसको आज हम इसकी वायरिंग बदल के आपको चला के दिखाने वाले हैं। तो दोस्तों देखिए हमने इधर से ओपन कर लिया है। ये देखिए ये वायरिंग भी ख़राब लग रही है थोड़ा, ये वायरिंग भी। अब इसको हम ओपन करके फुल दिखाते हैं आपको। अभी वायरिंग बदलेंगे कैसे वो भी दिखाएंगे आपको हम। तो दोस्तों हम वायरिंग इसका निकाल लेते हैं। पहले हमारे पास ये देखिए वायरिंग कूलर है, इसको हम इसमें डाल लेते हैं। देखिए हमने ऐसे वायरिंग डाल लिया इसमें। इनको करना क्या है, इसको ऐसे और थोड़ा टाइट करना है। देख पा रहे हैं आप। देखिए हमको इस पे जो है इसकी लाइनिंग पे इसका जो नोक है थोड़ा अंदर करके, हाँ इसके नोक के सेम ऐसे हमें पहुंचाना है। जैसे हम इसको टाइट करेंगे, देखिए इसको पकड़े रहना हमको। ये देखिए कितने आसानी से निकल जा रहा है। देख पा रहे हैं फ्रेंड। देखिए बड़े ही आसानी से वायरिंग मेरा निकल गया। अब इसमें हम आपको नई वायरिंग भी लगा के दिखाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने नई वायरिंग ले लिया है और हमको इसे इस पर रख लेना है। इस प्रकार से थोड़ी इसको इधर से थोड़ा थोड़ा मारना। देखिए इधर से इधर ऐसे चारों तरफ घुमा के फिर इधर से। ये देखिए मेरे को भी थोड़ा और भी ठोकना है। इसको बैठा के आपको दिखाते हैं। पूरा ऐसे ठोक के मेरे को बैठाना है। ये देखिए दोस्तों हमने अच्छे से वायरिंग बैठा दिया है। हमारा ये वायरिंग जो है, ये वाली वायरिंग ख़राब ही नहीं थी, अच्छी है अभी, इसलिए इसको हम चेंज कर रहे हैं। एक वायरिंग हमने चेंज कर दिया है। अब इसको हम इसमें रोटर में लगा के दिखाते हैं। अब इसको हमें ऐसे डालना है। देख पा रहे हैं आप। ऐसे करके हमको ज़्यादा इसको करना है। ज़्यादा सा ठोकर मारेंगे तो आसानी से निकल जाएगा। अब इसको हम आगे से बैठा लेते हैं दोस्तों। इसको भी हमें ज़्यादा सा ठोकर मारना पड़ेगा। देखिए आसानी से बैठ गया। ये हम आपको लगा के दिखाते हैं फ्रेंड्स। देखिए हम इसको इसे टाइट कर लेते हैं। हिसाब से हमको ज़्यादा नहीं टाइट करना है। फिर देखिए तीनों नेट को हमें टाइट कर देना है। इधर से ये भी देख लेना है कि फ्री रहे। इसे इधर से हमको देख के तभी सेटिंग करना है। देखिए हमने इसको टाइट कर दिया है। यहाँ थोड़ा ये टाइट चल रहा है, इसलिए इसको इसे ज़्यादा सा ठोकर मारना पड़ेगा। अभी देखिए दोस्तों अच्छे से फ्री हो गया है एकदम। इसको हम चेक करके दिखाते हैं। देखिए अच्छे से चल रहा है नॉर्मली एकदम। अब इसको हम पलक में लगा के दिखाते हैं। ये देखिए हमने पलक को यहाँ लगा दिया। ये देखिए अब आवाज़ ज़्यादा से ये आवाज़ नहीं कर रहा है। कितनी आसानी से चल रहा है। इसको हम पहले इसका ढक्कन जो पीछे का बंद कर देते हैं। हमने दीजिए लगा के इसको हम टाइट कर देते हैं। लगा के स्क्रू ड्राइवर से
इधर से लगा रहा है फ्रेंड, ये देखिए यहाँ एक दिया हुआ है। ये अच्छे से हमने टाइट कर लिया है। बारी है इस जाली को लगाने का। देखिए जाली भी इसको हम फिट कर लेते हैं। ये 3 मिनट है। ये देखिए दोस्तों, हमने इसको पूरा फिट कर दिया फ़ैन को। अब मैं चलाने जा रहा हूँ इसको। पहले इसको यहाँ से बटन ऑफ़ कर लेता हूँ, इसको लगा लेता हूँ। ये देखिए फ़ैन चल गया कितने अच्छे आवाज़ से। देखिए देख पा रहे हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।